दोस्तों इस गांव में एक बहुत ही रिच मैन आता है, जिसमें इस गांव के 2 लोगों को बहुत ही खतरनाक चैलेंज कर देता है, जिसमें इन लोगों को इन सारे गुब्बारों को हाथ लगाए बिना फोड़ना होता है। जो भी इन सारे गुब्बारों को बिना हाथ लगाए सबसे पहले फोड़ देगा, उसे इनाम में 2 लाख रुपए का एक एसी और एक केटीएम बाइक दिया जाएगा। फिर एसी और केटीएम बाइक का नाम सुनकर ये दोनों बंदे पूरी जान लगाकर इस गेम को खेलने लगते हैं और आपस में बहस करने लगते हैं कि देख लेना इस गेम को, तुम्हें पलक झपकने से पहले ही जीत जाऊंगा। तब ये आदमी सोचता है कि मैं अगर इस गेम को सबसे पहले जीत जाऊंगा तो मेरा बेटा चेन की नींद सो पाएगा और साइकिल की जगह बाइक पर घूमेगा। तो आपको क्या लगता है इस गेम को सबसे पहले कौन जीत पाएगा? लेकिन वो देखने से पहले आज अगर तुमने महादेव जी को इग्नोर किया तो आपका बुरा समय आ जाएगा। बस महादेव जी पर भरोसा है तो इस वीडियो को एक लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब करके अपने 5 लोगों तक शेयर करके कमेंट में हर हर महादेव लिखो। तो ये क्या दोस्तों, लास्ट में ये आदमी बाजी मारकर गेम जीत जाता है? मतलब